तो गाइज मैं इस टाइम हूँ पूर्वांचल एक्सप्रेसवे पे, और पूर्वांचल एक्सप्रेसवे पर से आपको दिखाते हैं कि जो बनारस का रेलवे ट्रैक है कैसा दिखता है। तो गाइज देख सकते हैं ये जो रेलवे ट्रैक है ये सीधा बनारस जाएगा और इधर से मऊ पड़ता है। जब इधर से आप आएंगे तो यही रेलवे ट्रैक सीधा जाता है बनारस की तरफ। और जो का ट्रेन दिख रहा है उससे 100 मीटर आगे एक स्टेशन पड़ता है जो कि हाल्ट है, उस हाल्ट का नाम है पनियर हाल्ट। तो गाइस वीडियो पसंद आए तो मेरे आईडी को फॉलो करिए, वीडियो को शेयर करिए और ज़्यादा से ज़्यादा और लाइक करिए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग में।